दोस्तों, चंद्रमा की धरती पर चंद्रयान 2 जहां क्रैश हुआ था, चंद्रयान 3 को वहां से 100 किलोमीटर की दूरी पर उतारा जा रहा है। इसके पीछे वजह ये बताई जा रही है कि चंद्रयान 3 के माध्यम से इसरो चंद्रयान 2 को फिर से पुनर्जीवित करने की कोशिश करेगा। अगर इसरो ऐसा कर पाता है तो चंद्रयान 2 मिशन को फेल नहीं माना जाएगा और पूरी दुनिया में अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में भारत का डंका बज जाएगा। आपको क्या लगता है, क्या ये संभव है? अगर हाँ तो हमें कमेंट में बताएं।